ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين صدق الله العظيم. قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 145 اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اے نبی اگر آپ اہل کتاب کو یعنی جن کو کتاب دی گئی یہود و نصارہ مراد ہے اگر آپ ان کو دے دے ساری نشانیاں سارے معجزات ان کو بتلا دیں سارے دلائل ان کے سامنے رکھ دیں ما تبعو قبلتک یہ آپ کے قبلے کی اتباع نہیں کریں گے وما انت بتابع قبلتہم اور آپ بھی کبھی ان کے قبلے کی اتباع نہیں کریں گے وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ اور ان میں سے بعض کے قبلے کی اتباع نہیں کرتے وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ اگر آپ اتباع کریں گے ان کی خواہشات کی مِن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ بعد اس کے کہ آ چکا آپ کے پاس علم اِنَّكَ اِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ بھی ان میں سے ہو جائیں گے جنہوں نے ظلم کیا. دیکھیں پچھلی آیات میں قبلے کی تبدیلی کا حکم تھا کہ 16 یا 17 مہینے مسلمانوں نے بیت المقدس یہود کے قبلے کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھی, بلکہ میں تو یہ کہوں گا اس کو یہود کا قبلہ بھی نہ کہا جائے, وہ بھی اللہ کا حکم تھا. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ مشرق بھی اللہ کا, مغرب بھی اللہ کا, بیت المقدس بھی اللہ کا اور بیت اللہ بھی اللہ کا. لیکن سمجھانے کے لیے ہم کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے 16 یا 17 مہینے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھی جس کی طرف منہ کر کے یہود نمازیں پڑھا کرتے تھے, اور یہ اللہ کے حکم سے مسلمانوں نے کیا. لیکن آقا کی دلی اور دیرینہ خواہش یہ تھی کہ قبلہ پھر سے بیت اللہ ہو جائے, اللہ نے پھر سے بیت اللہ کر دیا, اس پر ان کو آگ لگ گئی اور کہنے لگے کہ اگر یہ نبی اور مسلمان ہمارے ہی قبلے کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھتے رہتے, دوبارہ تبدیل نہ کرتے, تو ہو سکتا ہے ہم ان کی بات مان لیتے. اب اس آیت میں اللہ جواب دے رہے کہ اے نبی یہ ان کی باتیں ہیں, اگر ان کو آپ کی تابعداری کرنی ہوتی تو جب آپ نے ان کے قبلے کی طرف منہ کر کے نمازیں شروع کی تو یہ انف تھا, یہ مان لیتے, اور وہ 2-4 دن کی بات بھی نہیں تھی, 16 یا 17 مہینے سوچنے کے لیے, کوئی موقف اپنانے کے لیے, اپنے خیالات کو پختہ کرنے کے لیے بہت ہوتے ہیں, تو آپ ان کی باتوں میں نہ آئے. ان کو جتنے معجزے دکھا دیے جائیں,
इनको जितनी आयत और निशानियां बतला दी जाए इन्होंने बात नहीं माननी। वला इन अगर आप अतैता इनको दे दे अल्लज़ीना उतुल किताब किनको जिनको किताब दी गई यहूद और नसारा बिकुल्ली आयतिन सारी आयत सारे मौजज़े सारी निशानियां मा तबिउ क़िबलतक ये इत्तेबा नहीं करेंगे आपके क़िबले की। क्यों? इन्नल्लज़ीन हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिक ला युमिनून जिन लोगों पर अल्लाह की ये बात साबित हो चुकी कि ये मोमिन नहीं बन सकते ईमान नहीं लावेंगे तो फिर वो कैसे ईमान लाएंगे? इनके दिलों पर गोया के मोहर लग चुकी है, इनके कानों पर पर्दे आ चुके, इनकी आंखों पर गिलाफ आ चुका है, जंग चढ़ चुका है इनके दिलों पर। वमा अंत बेताब इन क़िबलतहुम ये बड़ी अजीब बात है। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुताबात हैं यानी अल्लाह की जो फरमाबरदारी है उस पर जो आपकी पुख्तगी है उसको बताया गया है कि अगर ये अपने उस गलत अमल को नहीं छोड़ सकते छोड़ने के लिए तैयार नहीं तो ये जो मेरे महबूब हैं ये भी मेरी इताअत पर डटे हुए हैं आप भी इनके क़िबले की इत्तेबा नहीं करेंगे। गोया के अल्लाह को अपने हबीब पर इतना एतमाद है कि बहुत ताकीद के साथ ये बात बतला दी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कभी उनकी इत्तेबा नहीं करेंगे। और चूंकि आका तो बहुत ज़्यादा उम्मत के लिए फ़िक्रमंद थे हरीस थे कि किसी तरह ये जहन्नम से बच जाएं, किसी तरह ये जन्नती बन जाएं, ये तलत्तफ़ आपके दिल में नरमी का मादा बहुत ज़्यादा था रऊफ़ रहीम थे तो दिल में ये ख्याल आया होगा कि अगर इनके क़िबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने से ये ईमान ले आवेंगे तो सोचा जा सकता है। तो उस पर फौरन अल्लाह ने कहा नहीं नहीं आप ये न सोचे ये कभी भी आपकी बात नहीं मानेंगे आपके क़िबले की इत्तेबा नहीं करेंगे आप पर ईमान नहीं लावेंगे ये इनकी बातें हैं। और इज्तिमा इसलिए मुमकिन नहीं एक होना इसलिए मुमकिन नहीं कि इनमें से बाज भी बाज के क़िबले को नहीं मानते। यहूदियों का क़िबला बैतुल मक़दस था ईसाइयों का क़िबला जो है वो मशरिक था और मुसलमानों का क़िबला जो है वो बैतुल्लाह और काबा था। अब अगर मुसलमान बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ना शुरू भी कर दे तो ईसाइयों का क़िबला अलग है। अगर मुसलमान ईसाइयों के क़िबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ ले तो यहूदियों का क़िबला अलग है। और उन दोनों ने एक दूसरे की बात नहीं माननी। यहूद और नसारा की आपस में बहुत सख्त चपकलिश थी तो फरमाया कि वो दोनों जब एक दूसरे की बात नहीं मानते तो ये आसान सूरत है कि वो दोनों मुसलमानों के क़िबले को अपना क़िबला बना लें। इसमें यहूदी ईसाइयों को ये ताना नहीं दे सकेंगे कि तुमने हमारे क़िबले की तरफ मुंह किया वो इनको ताना नहीं दे सकेंगे। तो बेहतर सूरत अकलन भी यही है कि सब बैतुल्ला को अपना क़िबला तस्लीम कर लें। और जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से दोबारा बैतुल्ला की तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ी तो इन बदबख्तों ने ये प्रोपेगंडा किया कि वो जी नबी का तो शहर था
इसीलिए शहर की मोहब्बत गालिब आ गई और क़िबला तब्दील कर लिया। कभी कभी जब अल्लाह वालों के ख़िलाफ़ बातें होती हैं, सोशल मीडिया पे होती हैं, वैसे ही लोग करते हैं, उलमा के ख़िलाफ़ करते हैं, तो आदमी को बड़ी हैरत होती है कि यार ये अल्लाह वालों के ख़िलाफ़, उलमा के ख़िलाफ़, दीनदारों के ख़िलाफ़, तबलीग वालों के ख़िलाफ़, अल्लाह के वलियों के ख़िलाफ़ लोग बातें कैसे करते, इनके दिल पत्थर के तो नहीं हैं। तो भाई उलमा या अवलिया तो बहुत बात के लोग हैं, नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ भी बातें हुई, इल्ज़ाम लगा दिया कि ये अल्लाह का हुक्म नहीं था, चूँकि नबी का वतन मक्का था तो वतन की मोहब्बत गालिब आ गई, इसीलिए आपने अपना क़िबला तब्दील किया। ये उन्होंने कहा। फरमाया वमा बाज़ुहुम बिताबिइन क़िबला तबाज, इनमें से बाज़ भी यानी यहूदी बास की यानी नसारा के क़िबले की इत्तेबा नहीं करते, वला इन और अगर इत्तबाता ए नबी आप इत्तेबा करेंगे अहवा अहुम इनके ख्वाहिशात की, ये नहीं कहा इनके दीन की, चूँकि अपने दीन पर तो ये थे ही नहीं। अगर यहूदी अपने दीन पर होते तो तौरात में भी इस उम्मत का और इस नबी का और इस नबी के सहाबा का तस्किर है। अगर ईसाई अपने दीन पर होते तो इंजील में भी याती मिम्बादी इस्मुहु अहमद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और इनकी उम्मत का और इनके सहाबा का तस्किरा था। मसलहुम फित तौरात वल इंजील, इसीलिए वो दोनों तबके अपने दीन पर नहीं है, ख्वाहिशात पर चल रहे, या कुरान में उनके दीन की जगह उनकी ख्वाहिशात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ए नबी अगर आप इत्तेबा करेंगे उनकी ख्वाहिशात की। बाज़ लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को अपना दीन बना लिया। भाई अक्सर लोग ये एतराज़ करते हैं कि जी दीन पर उलमा का कोई ठेका तो नहीं है, उलमा की कोई ठेकेदारी तो नहीं है कि दीन को सिर्फ यही बयान करेंगे, कुरान की तफसीर सिर्फ यही करेंगे, हदीसों की वजाहत सिर्फ यही करेंगे, फिकही मसाइल सिर्फ यही बताएंगे। हमें भी इख्तियार होना चाहिए, कुरान पर किसी की इजारादारी नहीं होनी चाहिए। इसीलिए आपने देखा होगा कभी कोई प्रोफेसर साहब जिसको अरबी ग्रामर का पता नहीं होता वो भी तफसीर लिख लेता है, कभी कोई डॉक्टर साहब रिटायरमेंट के बाद टाइम पास करने के लिए कोई हदीस के ऊपर किताब लिख देता है। तो ये जो जुमला कहते हैं कि भाई मौलवी कोई दीन के ठेकेदार तो नहीं है कि दीन पर सिर्फ इन्हीं की इजारादारी हो, तफसीर लिखने पर, हदीस लिखने पर, फिकी किताबें लिखने पर, मसाइल बताने पर सिर्फ इन्हीं का कब्जा हो, हमें भी इख्तियार होना चाहिए। तो भाई इनसे कोई ये पूछे कि कल को कोई आदमी खड़ा होकर कहेगा कि भाई इलाज मुआलजा पर सिर्फ क्वालिफाइड डॉक्टरों का राज क्यों है, हमें भी इलाज करने की इजाज़त मिलनी चाहिए, हमें भी अथॉरिटी दी जाए। कल को कोई ये खड़ा होकर कह दे कि ये पुल बनाना और रोड बनाना इस पर सिर्फ इंजीनियर्स का ठेका और इजारादारी क्यों है, हमें भी रोड बनाने और पुल बनाने की इजाज़त मिलनी चाहिए। कल को कोई आम आदमी खड़े होकर कह दे कि भाई ये काले कोट वाले ये जो एलएलबी किए होते हैं सिर्फ इन डिग्री होल्डर्स को अदालत में मुकदमा लड़ने की इजाज़त क्यों मिलती है, हमें भी अथॉरिटी मिलनी चाहिए। अगर ऐसा होगा तो निज़ाम धर्म बरम हो जाएगा, तहस नहस हो जाएगा, सिस्टम बैठ जाएगा। ऐसा है या नहीं? वहाँ तो कहते नहीं नहीं इलाज मुआलजा सिर्फ वही कर सकता है जो MBBS डॉक्टर हो, जिसके पास मेडिकल कॉलेज की डिग्री हो। बगैर डिग्री वाले डॉक्टर्स को पकड़ लिया जाता है, इवन के स्टोर चलाने के लिए भी जो रूल्स है, जो लॉ है कि
गालिबन बी फार्मेसी की डिग्री ना हो तो आप स्टोर नहीं खोल सकते, इधर तो खैर अंधेर नगरी है। और इंजीनियर पुल का ठेका उसको दिया जाता है जो क्वालिफाइड इंजीनियर हो। मुकदमा लड़ने का इख्तियार अदालत में उसको होता है जिसने LLB किया हुआ हो। लेकिन जब दीन की बात आती है हर आदमी अल्लन फकीर बन जाता है, कहता है मुझे भी इख्तियार मिलना चाहिए। हालांकि जान जरूरी चीज है, लेकिन मुसलमान के लिए उसका ईमान उसके जान से ज्यादा जरूरी है। ये कुरान पढ़ना और कुरान की तफसीर करना और हदीस की वजाहत करना और फिकी मसाइल बताना, ये उलमा का काम है। इन बेचारों को कुरान या अरबी ग्रामर का पता ही नहीं है, अरबी ग्रामर का पता ही नहीं है इनको। मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने सवाल पूछा कि क्या इज्तिहाद का दरवाजा बंद हो चुका है, क्या कयास नहीं किया जा सकता, दीनी मसाइल में इस्तिंबात के जरिए से, गौर व फिक्र के जरिए से नए नए मसाइल नहीं अखज किए जा सकते। तो वो फरमाने लगे इज्तिहाद का दरवाज़ा न कल बंद हुआ था, न आज बंद है और न आइंदा कल बंद होगा, लेकिन इज्तिहाद करने के लिए क्राइटेरिया है, कुछ शराइत है, उन शराइत के मुताबिक जो होगा उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को जो फुलफिल करेगा वो इज्तिहाद करें। उसको कुरान का पता हो, उसको हदीस का पता हो, उसको तफसीर और उसूल तफसीर का पता हो, उसूल हदीस का पता हो, उसको मानी का पता हो, उसको अरबी ग्रामर आती हो, वो कुरान पर गौर और फिक्र करे। ये नहीं कि दो चार किताबें पढ़कर मजहबी स्कॉलर बनकर जो है ना वो लोगों को मसाइल बताना शुरू कर दे। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मुझे अपनी उम्मत पर जिन चीज़ों का डर है, एक चीज़ ये है कुरान हर एक के सामने खुल जाए और हर आदमी उसमें अपने अटकल और अंदाजे से, तखय्युलात और तसव्वुरात से अंदाजे लगाता फिरे। बहरहाल फरमाया कि अगर आप इत्तिबा करेंगे इनकी ख्वाहिशात की, तो आजकल भी लोग ख्वाहिशात को दीन बना लेते हैं। वो कहते हैं कुरान की शायद से मुझे ये समझ में आ रहा है, हजरत साहब को ये समझ में आ रहा है। जिसको बोलो कलमा पढ़े तो कलमा सही तलफ्फुज़ से नहीं सुना सकता, जिसको अगर बोलो सूरह फातिहा सही एक्सेंट से सुनाओ नहीं सुना सकता, जिससे अगर पूछो जनाजे की नमाज और उसमें जो दुआ पढ़ी जाती है वो बताओ वो नहीं सुना सकते, जो वो सुनाएगा बोलो इसका तर्जुमा क्या है वो नहीं सुना सकता, जो अरबी में हदीस पढ़ नहीं सकता वो भी कहता है मिशकात की हदीस नंबर फला में उसने तर्जुमा देखा होता है, तर्जुमा तो गलत भी हो सकता है, आप कैसे वेरीफाई करेंगे सही तर्जुमा है गलत तर्जुमा है। भाई वेरीफाई करने और जांचने के लिए आपको अरबी आनी चाहिए, चिदचा हुए दीगी ये मुसलमान है भाई, हाँ ये मुसलमान है। हिंदू भी जब मस्जिद के करीब से गुजरते थे, उनकी रैली गुजरती थी, तो वो अपना ढोल बाजा और डांस बंद कर देते थे, और दे जान पे शर्मुनु शर्मो ले। फिर क्या होता है, अभी आज की कारगुजारी आपको सुनाता हूँ। एक शादी थी और उस दावत में उन्होंने मेरा बयान रखा था, बड़ा इवेंट था, उसमें बयान हुआ, उलमा भी थे, तो उन्होंने कहा कि एक महीना पहले इसी जगह पर एक शादी हुई और कहा कि उसमें 5-6 दिन तक डेग और म्यूजिक और गाने और फिल्में और डांस और रस्में ये सब हुआ और बड़े बड़े लोग भी आए, लाखों रुपए खर्चा भी हुआ। बोला महीने के अंदर अंदर वो घर टूट गया और तलाक हो गई, ये आज आज का वक्त।
तो बोला ये जो आज प्रोग्राम है, फिर इन लोगों का भी कोई उस तरह का प्लान था, लेकिन वो डर गए और उन्होंने कहा नहीं नहीं भाई, हमने अल्लाह को नाराज नहीं करना है। पूरा प्रोग्राम उन्होंने दीनी कन्वर्ट कर दिया। भाई आप मुझे बताइए, अल्लाह का घर है और यहाँ अल्लाह की बात हो रही है और यहाँ नमाज हो रही है, और दई चिदे जान शर्मई, कोई दुकानों में लगाता है और कोई उधर लगाता है, बस हमारा तो बस नहीं चलता है। अगर ये हजरत उमर रजी अल्लाह वनो का दौर होता, अगर ये हजरत उमर रजी अल्लाह वनो का दौर होता, सबसे ज्यादा कोड़े बाइक वालों को लगते। ये जो नए नए लड़के वन व्हीलिंग और जो है ना वो इधर उधर चला रहे होते हैं, बात समझ में आ रही है? पहले जमाने में जंगल होता था, जंगल में बंदर छलांगे लगाते थे, इधर से उधर उधर से इधर। आजकल जंगल तो नहीं है, पेड़ और शाखे भी नहीं है, बाइक वाले उनकी नकल करने की कोशिश करते। भाई जो रफ चलाते उनको कह रहा हूँ, संजीदा लोग तो हम सब चलाते। और दूसरे नंबर पर ज्यादा कोड़े रिक्शे वालों को लगाए जाते, रिक्शे वाले भी ड्राइवर नहीं होते, चिसोक दकूर ना खपश ही अगर अक्षा चले, सही बात है नहीं? और तीसरे नंबर पर कोड़े ये जो मस्जिद के बाहर रेडियो वाले, इधर सलाम फेरा जैसे ऑटोमेटिक कनेक्शन है, इधर सलाम फेरा अल्ताही बच्चों को शुरू, पता नहीं अंदर से उनका पूरा सिस्टम डैमेज हो चुका होगा, दूर चगे वही। ये मैं रियल बातें कर रहा हूँ, हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कोड़े लगाए थे। और चौथे नंबर पर कोड़े उनको लगाते जो मस्जिद में मांगते, औरतें आकर मस्जिद में अंदर बैठ जाती है, तासुम सर का तकड़ी रवानी, ये मना है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने मस्जिद के बाहर मांगने वालों को कोड़े मारे। और पांचवें नंबर पर कोड़े उनको लगाए जाते अजान की शर्मई, ये जोर जोर से डेग और मस्जिद के सामने गुजर रहे, कोरोना। लेकिन इस्लामी हुकूमत नहीं है, इस्लामी हुकूमत नहीं है, बल्कि ऐसे भी बाज होटल हैं मुसलमान ममालिक में, पाकिस्तान में, कि वहां पर मस्जिद थी और उस मस्जिद में अजान होती थी और वो बड़ी खूबसूरत आवाज में और बड़ी लिमिटेड एरिया में वो आवाज जाती थी, लेकिन वहाँ कुछ फॉरेनर्स थे या कुछ सेकुलर माइंडेड लोग थे होटलों में ठहरे हुए थे, उन्होंने कहा भाई ये अजान हमारी नींद को डिस्टर्ब करती है, अजान पे पाबंदी लगी है मुसलमानों के मुल्क में, आप मुझे बताओ। पशर्मुन दो शर्मेदल। और दूसरी तरफ कतर में फीफा वर्ल्ड कप, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा खेला जाने वाला, सबसे ज्यादा देखा जाने वाला, सबसे महंगा तरीन इवेंट हो रहा है, लेकिन अजान के वक्त उनकी अजान की आवाज गूंजती और फिर उसके अंदर के प्रीमिसेस एरिया में वजू खाने बनाए हैं और फिर जमात होती है और जगह जगह हदीसें लिखी है, सलाम करने को जी चाहता है। भाई उनके सारे काम अच्छे नहीं होंगे, लेकिन जो अच्छा है वो तो हम अप्रिशिएट करें। इधर सच बताओ, इधर भी ये क्रिकेट के लिए बाहर मुल्क की टीमें आती है, एक हदीस ग्राउंड में कोई होगी? मुझे तो नहीं लगता है, खैर हम तो गए भी नहीं, लेकिन मेरे ख्याल में आपको माइक्रोस्कोप से भी देखोगे तो कोई हदीस नजर, ये डरते कहीं अल्लाह का नाम लिखे और कोई एतराज ना करे। खज यही, औरतें भी इतनी बुजदिल नहीं होती है जितने हमारे हुक्मरान हैं, औरतें भी नहीं होती इतनी बुजदिल, और अजान का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, चे अंग्रेज राना खपनशी। तो भाई मुसलमान, मुसलमान को अपने ईमान पर फख्र होना चाहिए, ये जो मैं कह रहा हूं। आजकल भी लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को, ओ जी मुझे ये समझ में आता है, इस मौलवी की बात मुझे समझ में नहीं आती, इस मौलाना की बात मुझे समझ में नहीं आती, दासी भाई खज पर खबर खप हुएगी, अपनी घरवाली की बात इसको समझ में आती है, मौलाना की बात समझ में नहीं आती है। इसीलिए एक साथी ने मुझे कहा, बोला जी वो मेरी घरवाली को मैंने पर्दे का कहा, तो उसने कहा कि जी बस पर्दा तो दिल का होता है, मेरा दिल बहुत साफ है माशाल्लाह, दे मुतमईनश।
यानी आप देखो दीन को, यार ये मेरी बात तो नहीं है, ये मैं अपनी तरफ से तो नहीं कर रहा, तो अल्लाह की बातें हैं, अल्लाह का कुरान कह रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, वाज़े अहकामात हैं, इसमें मेरी और आपकी क्या चलनी है। ये कोई हमारी जज्बाती बातें नहीं है कि हम लोगों को जज्बात में लाकर कोई काम कर रहे हैं, ये अल्लाह का वाज़े फरमान है, इस पर अमल करना ज़रूरी है। और जब भी इस्लामी और शरी हुकूमत आएगी आप इनका हाल देख लोगे। अब यह नुक्ता देखें, ए नबी अगर आप इत्तिबा करेंगे इनकी ख्वाहिशात की, इनके दीन नहीं का, इनके ख्वाहिशात की, मिन बादी मा जाअका मिनल इल्म, बाद इसके के आ चुका आपके पास इल्म, वाज़े दलाइल एविडेंस, इन्नका इज़ल मिनज़ ज़ालिमीन, तो आप भी उनमें से हो जाएंगे जो जुल्म करने वाले हैं। आका से ये महान है, इम्पॉसिबल, सोच भी नहीं सकते कि आका इनकी बात मान लेंगे, लेकिन उम्मत को समझाना मकसूद है। इतनी सख्त बात अगर अपने रसूल से कही जा रही है तो मेरा और आपका क्या बनेगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर एक आदमी को पता चल जाए ये सही है ये गलत है, और उसके बाद भी वो सही को छोड़कर गलत करता है, वो जालिम है। हम जालिम किसको कहते हैं? किसी को कत्ल कर दे, किसी का हाथ काट दे, हाँ, किसी का घर गिरा दे, किसी की खुदा ना खास्ता इज्जत नीलाम कर दे, हम कहते हैं बड़ा जालिम है। लेकिन कुरान क्या कहता है? आपके पास इल्म आ गया, ये सही ये गलत, आपने इल्म के बावजूद सही को छोड़ा गलत को लिया, आप जालिम है। अब बताएं हम सब जालिम हुए या नहीं? बहुत से काम हमें पता है गलत है फिर भी कर रहे हैं, सही पर उसको तरजीह दे रहे हैं। फरमाया यही जालिम है, यही जालिम है। अल्लाह ताला हम सबको इन बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम वअतूबु इलैह। رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم انك انت الاعز الاكرم اللهم ات نفسي تقواها انت مولاها وخير من زكاها وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين।